फ्रेंड्स, मैं हूं आकाशदीप और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आकाशदीप क्राफ्ट। तो दोस्तों, हर बार की तरह मैं इस बार फिर से एक नया क्राफ्ट लेकर आया हूं, जो है रेफ्रिजरेटर। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल को आप लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक बटन में दबा दीजिए प्लीज़। तो चलिए स्टार्ट।